का डायरेक्शन ऐसे रखना है। कहाँ पर? नोज की सीध में, नोज के पास में, ठीक है। तो ब्लो ड्राई करेंगे तो पहले यहाँ रखो, पहले क्लीन करना है, इसको क्लीन करेंगे यहाँ तक आए। अब इसके बाद इसको हाथ पे होल्ड करो, ये करो और ब्रश का डायरेक्शन नोज की तरफ को होगा, ऐसे होगा ना। हाँ, ये एकदम नोज की ही, जैसे स्ट्रेट में है तो हमारे ये ब्रश एकदम ऐसे हो जाएगा स्ट्रेट 90 डिग्री में। और इस पे हम इनको गिरने मत दो, बालों को ऐसे रखना है और चलाते रहो चलाते रहो, घुमाते रहो घुमाते रहो, ऐसे राउंड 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 राउंड। अब देखो इसको हम पकड़ेंगे ऐसे, यहाँ रखे और सिर्फ हमको ब्रश को राउंड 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 घुमाना है। अनु सीधा करना ऐसे रखा। और अब देखो अभी हम ब्रश नहीं लगा रहे हैं, और इसको धीरे से फिंगर में पकड़ो और ऐसे करके सीधा करना। अभी